हेलो भाई नमस्कार। वेलकम बैक टू माय चैनल मिलनभोल। मुझे पनीर टिकार रेसिपीटा आपण मान सहित शेयर करी। प्रथम आग पनीर को नहीं ताकू काटिदेली कैप्सिकम पियाज एगुड़ा सेम स्टाइल रे काटिदेली। बेसन को टिके जस्ट माने हल्का फ्राई हम फ्राई करदेली। फ्राई करी गोटे बाउल रे काढ़ीदेली। तापर अल्प किछि दही दिया हेबो। दही सहित हल्दी गुंड जीरा गुंड लंका गुंड ये सब प्रकार गुंड पकई ताको मिक्स करदबा। ता सहित टिके ऑयल भी दबा। तापरे जो काटी थिबा पियाज कैप्सिकम पकईकरी ताको गोलई दबा। गोलई देला परे पनीर को पकईके हल्का गोलैबा। जेहेतु अधिका टिके प्रेस देले पनीरटा भांगी जीव आमर, तेणुक हल्का हल्का करी गोलई मिक्स करदबा। तापर स्टिक साहाय्य ताको देदबा। स्टिक साहाय्य देकी सबजाक स्टिक साहाय्य सेट करवा प्लेट रखा। हो जाइए तापर तावा बसैकी अल्प ऑयल दबा। झील केमती मजाक कर मो सहित लगुच। ऑयल देकी ग्रेस करदबा। ग्रेस करके रेडी होता पनीर टिक्का गुड़ाक पकेबा। माने गैस टाक आम स्लो रे रखा। अधिका हाई देले पनीर गुड़ा पोड़ी जीव भल से सीझीबनी। कैप्सिकमटा हल्का हल्का सिम रे ताको भाजीबा। एबे हो जाइए पनीर टिक्का। एबे सर्व करी आपण मानकु देखेबी। वीडियोटी केमती लगुच आपण माने लाइक शेयर कमेंट करेंगे। चैनल रे जो माने नुआ थे सब्सक्राइब करेंगे। रेसिपीटा बहुत इजी जहाँकि आपण मैंने पिला मानकु मॉर्निंग टाइम रे दे परिबे, इवनिंग रे भी दे परिबे, ब्रेकफास्ट रे दे परिबे। बहुत इजी रेसिपी कम समय रे भी हेबो। आपण माने निजे बनांदो और पिला मानकु दियंतु। रहिली। जय जगन्नाथ। नमस्कार। थैंक यू। रहिली। जय जगन्नाथ। लाइट हैंड